हेलो, गुड मॉर्निंग बच्चों। आपको आज साउंड ऑफ वॉवल ए की साउंड के बारे में कई सारी स्पेलिंग्स याद कराएंगे। आपको साथ के साथ बोलना है और उन्हें याद भी करना है। सबसे पहले है CAT कैट। CAT कैट, बोलिए। CAP कैप। CAP कैप, 2 बार बोलिए आप। BALL बॉल। BALL बॉल। CAR कार। CAR कार। FAN फैन। FAN फैन। BAG बैग। BAG बैग। RAT रैट। RAT रैट। CAKE केक। CAKE केक। और भी बहुत सी स्पेलिंग हैं, देखते हैं, बोलते जाइए साथ के साथ। CAN कैन। CAN कैन। PAN पैन। PAN पैन। VAN वैन। VAN वैन। TAN टैन। TAN टैन, बोलते जाओ। BAD बैड। BAD बैड। DAD डैड। DAD डैड। PAD पैड। PAD पैड। SAD सैड। SAD सैड। BAT बैट। BAT बैट। HAT हैट। HAT हैट। FAT फैट। FAT फैट। PAT पैट। PAT पैट। FALL फॉल। FALL फॉल, जैसे हम बोल रहे हैं वैसे बोलिए। HALL हॉल। HALL हॉल। TALL टॉल। TALL टॉल। CALL कॉल। CALL कॉल। BAKE बेक। BAKE बेक। LAKE लेक। LAKE लेक। TAKE टेक। TAKE टेक। MAKE मेक। MAKE मेक। इनको आप कई बार बोलोगे तो आपको याद भी हो जाएंगी। और अभी आपके सामने स्क्रीन पर जो भी स्पेलिंग हैं उनको आप खुद भी पढ़ के देखिएगा।